हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ हमारे जो देश से विलुप्त होती जा रही है चिड़ियों की प्रजाति, उनके घरों के बारे में बता रहा हूँ। कैसे उन्होंने अपने सुरक्षित स्थानों पर घोंसले बनाए हुए होते हैं। थोड़ा सा व्यू मैं उनका दिखाऊंगा आपको। बड़ी मुश्किल के बाद मैंने इन्हें ढूंढा है, तो प्लीज़ इसे पूरा देखना, बीच में स्किप मत करना। तो शुरू करते हैं आज का व्लॉग। Traveling the mountains just to find the loudest seas. We set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. आज का ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना एंड प्रेस बेल आइकन, ताकि आने वाले समय में मैं जितनी भी वीडियो डालूं आप तक उनकी नोटिफिकेशन पहुंच सके। तब तक के लिए लेते हैं आपसे अलविदा। बाय बाय।